अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने काम में खूब अच्छे से बिज़ी होंगे और अपने बजट का भी ख्याल रख रहे होंगे इस गर्मियों के महीने में। जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में कहा था कि मेरी अगली वीडियो जो होगी वो इनके बॉक्स और मटकी के ऊपर होगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बॉक्स के अपने फ़ायदे होते हैं और मटकी के अपने, लेकिन क्या ही बात हो अगर हमें ये दोनों फ़ायदे एक ही मटकी या बॉक्स से हासिल हो जाए। तो चले आइए मैं आपको दिखाऊंगा कि ये बॉक्स और मटकी या कैसे बनती है। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। चले आए हम इस वीडियो के मकसद के ऊपर चलते हैं। जी गाइस, तो इस काम के लिए आपको ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा आपको, जैसे कि ये बुरादा आपको किसी भी लकड़ी वाली शॉप से मिल जाएगी। आपने ऐसी लकड़ी लेनी है, ऐसे बुरादा लेना है जो बिल्कुल मिट्टी जैसा हो। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह करके है। और इसके अलावा आपको एक चाहिए ये चीज़ जो वुड ग्लू है। ये मुझे 100 रुपये का मिला है और ये मुझे 20 रुपये के 2 किलो वैसे मिल गया है। मैं ज़्यादा लेकर आ गया हूँ, इतनी ज़रूरत नहीं थी। अब आप ये देख सकते हैं कि ये बॉक्स है जो नॉर्मल हम यूज़ करते हैं। अब आप इसके अंदर देख सकते हैं कि इसके अंदर एक कोने बने होते हैं और हमेशा ऐसा होता है कि बर्ड्स अंडे देती हैं और अक्सर अंडे उनके नीचे से निकल के साइड पर हो जाते हैं या अंदर बिल्कुल रोल होते हैं और जिससे इनके एग्स जो होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं या ठंडे होकर ख़राब हो जाते हैं। तो इसका भी एक तरीका, इसके लिए बेसिकली हम बॉक्स इसलिए भी यूज़ करते हैं कि ये खूबसूरत होता है और दूसरा ये कि ये लकड़ी का बना होता है जो सर्दियों में अगर इस्तेमाल करें तो ये ठंडा नहीं होता, क्योंकि इसका एक टेम्परेचर एक ही जितना रहता है। सर्दी हो या गर्मी हो इसका टेम्परेचर एक ही रहता है। इसका हमें ये फ़ायदा होता है, लेकिन ये थोड़ा हमें महंगा मिलता है। तो इसमें अब मटकी का हमें ये फ़ायदा होता है कि मटकी होती है नीचे से गोल, एक प्याला जैसी होती है जिसमें अंडे उसके इर्द गिर्द नहीं होते और इस वजह से वो जो होता है उसके अंदर अंडे मादी के नीचे ही रहते हैं। लेकिन उसमें ये होता है कि मटकी सर्दियों में ठंडी हो जाती है, जिस वजह से इसके अंडे ख़राब होने का ख़तरा होता है या बच्चों का मरने का ख़तरा होता है। तो इसके लिए मतलब जो एक तरीका जो मैंने बनाया है वो ये है कि आप ये बुरादा लें। ठीक हो गया। इसमें से मैंने अब ग्लू है वो मैंने इसमें डाल दिया है। अब आप ग्लू को पानी में थोड़ा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी डालें कि बस ये हल्का सा गाढ़ा हो जाए। फिर आप इसको मिक्स करें। अब ये आप देख रहे हैं कि ये मिक्स हो गया और ये इस तरीके से बन जाएगा। इसके अंदर थोड़ा सा भी भूरा पड़ा हुआ था जिस वजह से इसका कलर ऐसा है, वरना ये बिल्कुल वाइट हो जाएगा। जब ये बिल्कुल आप मिक्स कर लें उसके बाद अंदर से आप थोड़ा सा बुरादा लें। ठीक हो गया। ये आपने बुरादा लिया, इसके अंदर आप मिक्स कर दें और कोशिश करें कि ये इस तरह से बन जाए जैसे एक कीचड़ होता है मिट्टी का बना हुआ। मिट्टी से जैसे कीचड़ बनता है आपने इसको बिल्कुल मिक्स करके उतना कर देना है। ये देखें अब ये मिक्स हो गया है, बुरादा ग्लू वाले पानी में मिक्स कर दिया है और ये बिल्कुल इस तरह करके हो जाएगा। ये अब आप देख रहे हैं कि ये कीचड़ बन गया हुआ है, ये कीचड़ की तरह हो गया। अब इसका हमने अगला हमारा काम ये है कि हमारा मकसद जो है वो ये है कि ये बॉक्स के अंदर जो कोने होते हैं हमने उसको ख़त्म करना है। भी आप देख रहे हैं, आप इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके साइड पे लगाएं। ये आप इतना इतना करके आप लगाएंगे, ये आप देखें। और कोशिश करें कि इसके जो कोने हैं, ये जो आप बुरादा ये बिल्कुल लकड़ी के साथ जोड़ दें। इसके अंदर कोई कोना टाइप सा ना बने कि जहाँ मतलब बाज़ों का ऐसा होता है कि बर्ड्स जो होते हैं उस जगह को ख़रीदना शुरू कर लेते हैं। अगर ये इसकी बॉक्स की अपनी लकड़ी के साथ बिल्कुल मिक्स करके लग जाएगा, जैसे ये आप देख रहे हैं कि ये मैंने साइड से बिल्कुल कर दिया, ये तरह उस साइड की तरफ आप देख रहे हैं, बिल्कुल वैसा नहीं करना, आपने उसको साथ मिला देना। और मिलाना किस तरह कि आप अंगूठे के साथ इसको यूँ कर सकते हैं। ये अंगूठे को आप देख रहे हैं, अंगूठे के साथ इसको बिल्कुल आराम से करेंगे, ये यूँ मिक्स हो गया है। आप देखें। अब दूसरी तरफ फिर हमने अब करना है कि हमने इस साइड पे लगाना है। ये बिल्कुल आप जब बनाएंगे तो ये आप इस तरह करके लगाएंगे तो और ये बिल्कुल इस तरह का बन जाएगा। ये मैं अभी थोड़ी देर पहले बना चुका हूँ, अभी ये गीला है फिल वक्त। अब आप देख रहे हैं कि ये साइड पे सारा लग चुका हुआ है, बुरादा ग्लू मिक्स है, ये फिल वक्त गीला है। और ये आप देख सकते हैं कि नीचे बिल्कुल गोलाई करके बना हुआ है, जहाँ उसमें बजीर बैठेगी, जहाँ इसकी मादी बैठेगी और
इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि इसके जो अंडे होंगे वो मादी के अंदर ही रहेंगे। ये खुश्क होने के बाद बिल्कुल, वैसे इसका अपना कलर भी ब्राउन कलर के था, ये इसी तरह ही रहेगा। खुश्क हो जाएगा तो ये ग्लू की वजह से मजबूती पकड़ लेगी, लकड़ी होगी जिस वजह से इस सर्दियों में ठंडा होने का भी ख़तरा नहीं है। एक समझे कि आपको बनी बनाई लकड़ी इस टाइप की मिल जाए तो ये बिल्कुल ऐसा ही काम करेगा। मट्टी जो अपनी मादी होगी उसके नीचे ही अंडे रहेंगे, अंडे रोल भी नहीं होंगे और ये बिल्कुल नीचे से अंदर से बिल्कुल मटकी की तरह हो गई है। तो ये आप बिल्कुल देख सकते हैं, जब ये खुश्क हो जाएगा ये बिल्कुल इनके रखने के काम आ जाएगा और इनके लिए उम्मीद है कि ये बहुत अच्छा से काम करेंगे। हाँ जी, तो कोशिश करें अगर आपने मटकी इस्तेमाल करनी है तो मटकी को आप अच्छे से पहले धो लें। ये मैंने धोई नहीं हुई क्योंकि मैंने इसको इस्तेमाल नहीं करना, ये सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने लेकर आया हूँ। मेरे जो है मैंने हम उसके नीचे बॉक्स रखने हैं, तो आप मटकी को भी इस तरह यूज़ कर सकते हैं कि आप इसके अंदर ये बुरादा, ये तो मैंने छोटी मटकी रखी है, आप बड़ी मटकी लें और उसके अंदर आप बुरादा इसी तरह लगा लें अंदर से कि नीचे एक लेयर बन जाए। आप ये देख रहे हैं, अब मैं आपको पूरी तरह दिखाऊंगा, ये आप समझ जाएंगे कि ये मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब ये आप देख रहे हैं कि मैंने इसको अंदर नीचे बुरादा डाला है। अब ये इस तरह करके आपने इर्द गिर्द सारी जगह आपने भर देनी है। देखें गाइस, जैसा कि अब मैंने इसके अंदर बुरादा जो ग्लू के साथ मिक्स है वो मैंने अंदर लगा दिया है, ये आप देख सकते हैं। अब ये बिल्कुल नीचे से ऐसा ही है जैसे लकड़ी। अब लकड़ी आपको पता है कि मटकी जो होती है वो ठंडी हो जाती है, लेकिन इस चीज़ की लेयर की वजह से ये मटकी भी आपके लिए बिल्कुल लकड़ी जैसा काम करेगी। लेकिन हम ये बॉक्स इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि बॉक्स थोड़ा खूबसूरत लगता है, लेकिन जो लोग खूबसूरती नहीं थोड़ी सी इनसे ब्रीड लेना चाहते हैं तो मैं तो उनको यही कहूँगा कि वो मटकी इस्तेमाल करें, आपको कम पैसों की भी पड़ेगी और फ़ायदा भी बिल्कुल बॉक्स जैसा ही होगा। लेकिन आप मटकी इससे बड़ी लें, ये बहुत छोटी वाली मटकी है, आप इसे तकरीबन कुछ बड़ी मटकी लें जो तकरीबन हम लव बर्ड के लिए यूज़ करते हैं वैसी मटकी लें। लेकिन मेरे पास जैसे कि बॉक्स पहले से पड़े थे तो और इस वजह से फिर मैंने बॉक्स का ही इस्तेमाल किया। अब ये बॉक्स को मैं अब वीडियो के बाद भरूँगा, लेकिन ये आप बिल्कुल देख सकते हैं कि ये भी बिल्कुल अंदर मटकी जैसी बन चुकी है। ये साइड से बिल्कुल स्लोप करके बना हुआ है जिसकी वजह से अंडे जो हैं वो इर्द गिर्द नहीं जाएंगे और अपनी मादी के नीचे ही रहेंगे, और जिस वजह से और लकड़ी की वजह से ठंड भी नहीं लगेगी और वो अच्छे से पलेंगे भी, और बच्चे भी जितने अंडे भी आपके कम से कम हो सकता है शायद ना भी ख़राब हों, लेकिन कुछ ख़राब तो होते ही हैं, तो कम से कम ख़राब होगा, आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इनसे फ़ायदा हो जाए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।